हेलो दोस्तों, स्वागत है फिर से मेरे चैनल में। आज हमारे पास ये महिंद्रा का सेंट्रो है, रॉकस्टार। इसका प्रॉब्लम यही है कि इसमें जब किक मारता है तब एक आवाज़ आता है, एक आवाज़ निकालता है। मैं आपको दिखाती हूँ, देखिए ये किस तरह का आवाज़ आता है। ये किकर का आवाज़ है, इसमें आवाज़ है। चलिए अब हम खोल के देखते हैं अंदर में क्या प्रॉब्लम है। ये रहा जो आवाज़ निकल रही है इधर से, ये कुछ चीज़ टूटा हुआ है, इसमें अटक गया, तो हम उसको निकलना पड़ेंगे। Lock, lock, lock. Dito mo. Buktihan ko lang ito. Mbak, oo. Bisa diganti. Okay. Paman. Hindi ako internet so. तो दोस्तों, देखा गया कि ये जो गियर शिफ्टर है उसका रोलर टूटा गया है। उसी के कारण से ये जो आवाज़ निकल रही थी वो इसी के कारण से हुआ है। देखिए जो गियर शिफ्टर है वो टूट के किकर में फंसा हुआ है। ये था जो टूटा हुआ आधा हिस्सा, ये किकर में फंस के ये आवाज़ कर रहे थे। ये यहाँ पर बैठेंगे, देखो ये यहाँ, ठीक है। Cool. Hmm? ये टूटा हुआ था, लेकिन इसको नया नहीं मिला तो उसको ही वेल्डिंग करके मैंने फिक्स किया है। और ये जो रोलर है ये तो फिक्स रहा, फिर भी ये काम करता है। देखिए मैं दिखाती हूँ उसको लगा के। इधर दिखाओ।
अभी न्यूट्रल पोजीशन में, ये न्यूट्रल है, ये 1, ये 2, ये 3, ये 4। चलो गियर शिफ्ट करके देखते हैं ये काम करते हैं कि नहीं। 1, 2, 3, 4, ये बिल्कुल काम कर रहा है सही से, नया जैसा। चलो फिर से वापस लाओ, वहाँ ये रहा न्यूट्रल, ये न्यूट्रल पोजीशन में अभी।